दोस्तों नमस्कार। यहाँ हम बात करते हैं आयुर्वेद योग की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा छतस खांसी के बारे में। जब फेफड़ों में कोई घाव या चोट लग जाती है तब निम्न लक्षण दिखाई देते हैं। खून मिला बलगम, कफ खांसी में आता है, गले में दर्द होता है, गला खराब होता है, छाती में सुई चुभने का सा दर्द होता है। ऐसा लगता है मानो कोई छाती को चीर रहा है। छाती में इतना ज़्यादा दर्द होता है कि हाथ नहीं लगाया जाता। आदमी बेचैन हो जाता है। जोड़ों में दर्द होता है, ज्वर चढ़ता है, प्यास बहुत लगती है, सांस चलता है, आवाज़ बिगड़ जाती है, पसलियों में दर्द होता है, कपकपी आती है, वीर्य, रुचि, बल और वर्ण नष्ट हो जाते हैं। कमज़ोर हुए मनुष्य के खून मिला पेशाब आता है, पीठ एवं कमर जकड़ जाती है। इसकी चिकित्सा छतस खांसी के लिए भी आयुर्वेद में अनेक हजारों दिव्य जड़ी बूटियों के योग शास्त्रों में भरे पड़े हैं। उनमें से कुछ निम्न है: मूरवा, रसों, चीते की छाल, छोटी पीपल, हल्दी, पानी और मजीस्ट। इनको बराबर मात्रा में लेकर पाउडर बना लीजिए। इस पाउडर की अपनी शक्ति के अनुसार शहद मिलाकर रोगी को दिन में 2-3 बार चटाइए। ईख या गन्ने के रस में घी पकाकर खाने से भी छतस खांसी ठीक हो जाती है। छोटी इलायची के दाने, तेजपात, दालचीनी, दाख और छोटी पीपल, ये सब 20-20 ग्राम लीजिए। मुलेठी, मिश्री, खजूर और दाख, ये सब 40-40 ग्राम लीजिए। इन सब को पीसकर शहद में खरड़ कीजिए और 5-5 ग्राम की गोलियां बना लीजिए। इनको एलादी बटी के नाम से आयुर्वेद में जाना जाता है। इसकी मात्रा रोगी की शक्ति के अनुसार 1 या 2 गोली दिन में 2 या 3 बार ले सकते हैं। ऊपर से मिश्री मिला गुनगुना दूध लेने से छतस खांसी, श्वास, हिचकी, उल्टी होना, क्षय, ज्वर, मूर्छा, मद, शराब आदि का नशा, भ्रम, खून, थूकना, पसली का दर्द, अरुचि, तिल्ली, राज रोग, आम बात, स्वर भेद आदि रोग इस दवाई से ठीक हो जाते हैं। छतस खांसी के लिए तो यहाँ विशेष लाभदायक है। इन दिव्य जड़ी बूटियों का कोई बुरा प्रभाव, साइड इफेक्ट हमारे शरीर पर नहीं पड़ता। इसके साथ ही आवश्यकता पड़ने पर वैद्य की सलाह से रोगी की प्रकृति के अनुसार एवं रोगी की खांसी के अनुसार अनेक प्रकार की दिव्य जड़ी बूटियों को इन नुस्खों के साथ दिया जा सकता है और रोग मुक्त हुआ जा सकता है।